بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی کا سلسلہ جاری ہے. ہم روزانہ ہمارے اپنے روزمرہ کے معمولات اور معاملات سے متعلق مختلف آداب سنتے آ رہے ہیں. آج ہم جانکاری حاصل کریں گے مہمان نوازی کے آداب کی. مہمان نوازی یعنی آپ اپنے گھر کسی کو بلا کر یا کوئی آنے والا آپ کے گھر تک آئے تو اس کا اعزاز، اس کا اکرام، اس کا احترام کرنے کی کوشش کریں. مہمان نوازی یہ انتہائی عظیم صفت ہے. یہ ایسی عظیم صفت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کے لیے کہا نزلا من غفور الرحیم، اللہ تعالی کی طرف سے مومنوں کی مہمان نوازی کی جاتی ہے جب ان کا انتقال ہو کر وہ اللہ تعالی کے پاس پہنچتے ہیں. یہ بڑی عظیم خوبی ہے، یہ بڑا ہی غیر معمولی کام ہے کہ آدمی مہمان نواز ہو، یعنی اپنے ہاں مہمانوں کو دیکھنا پسند کرے، مدعو کرے، بلائے اپنے ہاں، اور لوگوں کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہوئے یا بغیر ضرورت بھی کوشش کرے کہ میرے گھر کا کھانا، میرے گھر کا پانی دوسرے لوگوں تک پہنچے. یہ بڑی عظیم صفت ہے، اس کو اپنانے کی کوشش ہم اور آپ کو کرنا چاہیے. اب اگر کوئی مہمان نوازی کرنا چاہتا ہے تو پھر ایک بڑا ہی اہم ادب آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں، جس سے آج کے اس درس کی شروعات کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے کہ آپ کے گھر کوئی مہمان بن جائے، جو بھی مہمان آئے وہ آپ کے گھر کا مہمان ہے، اس کا اعزاز اکرام کیجئے، احترام کیجئے، اس کی خدمت کیجئے. لیکن اگر آپ بلا رہے ہیں تو بلائیے ایسے آدمی کو، دعوت ایسے آدمی کو دیجئے جو آدمی متقی ہو، فاسق و فاجر قسم کا آدمی نہ ہو. دیکھیں یہاں ایک بات کا خیال رکھیں، ایک تو وہ آدمی جو خود آپ کے گھر چلا آتا ہے، وہ جیسا بھی ہو آپ کے گھر آیا تو وہ آپ کا مہمان. دوسرا جس سے آپ کی رشتہ داری تعلقات ہیں، رشتے کا تقاضا ہے کہ اس کے نبھانے کے لیے آپ اسے اپنے گھر پہ لائیں اور اس کے آنے پہ اس کا اعزاز کریں. لیکن ایک تیسری چیز ہے کہ آپ آگے بڑھ کر چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کا مہمان بنے، تو اس معاملے میں اسلامی شریعت یہ ادب سکھاتی ہے کہ آپ کو چاہیے کہ بلاتے ہوئے نیک اور متقی لوگوں کو بلانے کی کوشش کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں یہ روایت مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصاحب الا مؤمنا ولا یأکل طعامک الا تقی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم صرف مومن کی صحبت اختیار کرو اور تمہارا کھانا صرف متقی انسان کھائے. العلم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ کہ ملنے ملانے کے لیے آدمی اختیاری طور پر اپنا دوست اگر بناتا ہے تو اسے مومن، ایک پابند، ایک انسان، نیک انسان کو اپنا دوست بنانا چاہیے. اور ویسے ہی جب آدمی اپنی خوشی سے کسی کو بلا کر اگر کھلانا چاہتا ہے محض اس لیے کہ مہمان نوازی کرے، تو پھر ایسی مہمان نوازی میں متقی لوگوں کا انتخاب کرے، متقی لوگوں کو بلائے، یہ ہونا چاہیے. اور اس میں ایک طرح سے کہیے کہ متقی لوگوں کی ہمت افزائی ہے اور فاسق اور فاجر لوگوں کی تربیت ہے، ان کو سکھایا جا رہا ہے کہ دیکھو تمہارا فسق و فجور تمہیں لوگوں کی مہمان نوازی سے محروم کر رہا ہے. یہ جو ہے ایک قسم کی تعلیم ہے، ان کی ہمت افزائی ہے اور انہیں ان کے فسق سے روکنے کا ایک سبب ہے. یہ اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا ایک ادب ہے کہ مہمان نوازی کرنے کے معاملے میں آدمی کو، مہمان نواز کو، ایک کام یہ کرنا چاہیے. دوسرا ادب اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ جب ہم کسی کو بلائیں، دعوت دیں، چاہے آپ ضیافت عام کہیں یا رشتہ داروں میں بلائیں یا جو ہے نیک لوگوں کو بلائیں، جیسے بھی ہم مہمان نوازی کے لیے کسی کو مدعو کریں، تو مالداری اور فقیری اس کو معیار بنا کر صرف مالداروں کو بلانا، غریبوں کو نظر انداز کرنا، اس سے بچنا چاہیے.
जब आप बुलाएं तो जिस बुनियाद पर, रिश्ते की बुनियाद पर बुलाएं, हर रिश्तेदार को बुलाएं जो उस रिश्ते से आपका करीब भी बनता है। उन रिश्तेदारों में से मालदारों को बुला लेना, गरीबों को छोड़ देना। आप पड़ोसियों को बुला रहे हैं, जो भी आपका पड़ोसी, सबको बुलाइए। मालदार पड़ोसी को बुला लेना, गरीब पड़ोसी को नजरअंदाज कर देना दुरुस्त नहीं। आप अपने दोस्त अहबाब में बुलाना चाहते हैं तो सबको बुलाइए। मालदार दोस्त को बुला लिया, फकीर जरा कम हैसियत दोस्त को नजरअंदाज कर दिया। माल की बुनियाद पर जियाफत में कमी बेशी और फर्क करना, यह जो है इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा है। इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शर तआम तआम वलीमत युदा लहल अग्निया व युतरक लहल फुकरा। वो वलीमा, वो दावत बहुत बुरी दावत है जिसमें मालदारों को तो बुलाया जाता है लेकिन फकीरों को नजरअंदाज कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है। आदमी को चाहिए कि वो सब लोगों को बुलाए। और ये बात याद रखें, कई मर्तबा ऐसे होता है कि बाज लोग बुलाने को तो सबको बुला लेते हैं लेकिन दस्तरखान पे इम्तियाज और फर्क मलूज रखते हैं। जो साहेब हैसियत हैं बड़बड़ कर उनकी खिदमत की जाती है और जो साहेब हैसियत नहीं उनकी कदर शनासी नहीं होती या उनको नजरअंदाज किया जाता, ये बेअदबी है, ये बेअदबी है। वो अपनी जगह पे फर्क रखते हैं आपस में लेकिन आपके मेहमान होने की हैसियत से वो आपके मेहमान हैं। इसलिए ख्याल रखें कि बुलाने में या बुलाने के बाद दस्तरखान पर ऐसा फर्क करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हां, कभी किसी जरूरत के तहत, इसलिए नहीं कि वो मालदार है, इसलिए नहीं कि उसके कोई आप उसकी मालदारी की बुनियाद पर फर्क कर रहे हैं, बल्कि किसी जरूरत के तहत आप अलग कुछ लोगों को इंतजाम करके बिठा रहे हैं, कुछ लोगों को यहां बिठा रहे हैं, तरतीब के एतबार से आप आगे पीछे कर रहे हैं, कोई हर्ज नहीं। लेकिन उसकी बुनियाद माल की ना हो कि माल की बुनियाद पे उसको जो है नजदीक कर रहे हैं और माल की बुनियाद पे किसी को दूर कर रहे हैं, ऐसा फर्क नहीं होना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह अदब सिखाया है। मेहमान नवाजी के आदाब में से एक अदब यह भी है कि आदमी को मेहमान नवाजी बंदगी के जज्बे से करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुक्रिम ज़ैफा। जो आदमी अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, अहले इल्म ने लिखा कि इसका मतलब यह हुआ कि जियाफत अल्लाह के लिए होनी चाहिए, जियाफत आखिरत में अजर की उम्मीद से होना चाहिए। यहां दुनिया के अंदर जो जियाफतें दावतें होती हैं फख्र मुबाहात के लिए, अपनी शान जताने के लिए। माह रमजान में अब तो हालात साजगार नहीं, जब साजगार हालात थे तो आप देखते थे कि लोग बड़ी लंबी लंबी जियाफतें करते थे। उसमें एक पहलू तो यह कि रोजेदार को खिलाना कारे सवाब है, बहुत बड़ा अजर है। लेकिन वहीं अगर आदमी की नीयत यह हो कि इतने मेहमानों को मैंने खिलाया फख्र मुबाहात, तो आपने इस्लामी शरीयत के इस बुनियादी पैगाम को नजरअंदाज कर दिया, इस अदब को आपने भुला दिया कि मेहमान नवाजी का मकसद वो अल्लाह तबारक व तआला के पास अजर व सवाब और आखिरत में अजर व सवाब होना चाहिए, नए के फख्र मुबाहात होना चाहिए। ये जो अदब इस्लामी शरीयत ने सिखाया गोया इसको आपने नजरअंदाज कर दिया। तो एक अदब ये भी है कि आदमी इसका ख्याल रखे कि मेहमान नवाजी करते हुए हम और आप फख्र मुबाहात से बचें, रियाकारी से बचें, दिखावे से बचें। हमारी अपनी जियाफत जो भी हो वो मेहमान के एजाज के लिए हो, मेहमान की तकरीम के लिए हो, अल्लाह तबारक व तआला के पास अजरो सवाब की नीयत हो, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत की पैरवी करना हो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मेहमान नवाज थे, उनकी अपनी जो है सुन्नत की पैरवी की नीयत हमारी अपनी जिंदगी में, हमारे अपने काम में होना चाहिए। अहले इल्म ने एक अदब यह भी बताया है कि मेहमान नवाजी के आदाब में से एक अदब यह भी है कि आप मेहमान से कोई काम न लें। यह मुरूवत के खिलाफ है, यानी आदमी के बुलंद अखलाक के खिलाफ है कि आदमी अपने मेहमान से काम ले। आपके घर कोई मेहमान आया है, आप घूम फिर कर खिदमत कीजिए, आप आगे बढ़कर खिदमत कीजिए, आप मेहमान से खिदमत के लिए ये मुरूवत के खिलाफ है। इसीलिए आप देखेंगे कि हमारे अपने अहले इल्म सलफ सालिहीन से लेकर मुआसिर दौर के अहले इल्म की जिंदगियां अगर आप देखेंगे, वो बड़े मोहतरम थे, बड़े मुआज्जज थे, लेकिन कोई उनके घर मेहमान अगर हो जाता, हत्ता कि उनके शागिर्द भी उनके मेहमान हो जाते, तो खुद आगे बढ़कर खिदमत करते, खुद आगे बढ़कर हाथ धुलाते। वो शागिर्द हर मौके की तरह उनके घर में भी, उस्ताज के घर में भी चाहते कि वहां वो खुद उस्ताज की खिदमत करें, तो मना कर देते, कह दे कि नहीं,
आज आप हमारे मेहमान हैं और आपसे खिदमत लेने के बजाय आपकी खिदमत करना यह हमारी जिम्मेदारी है, यह मेहमान नवाजी का तकाजा है। तो एक अदब यह है, मुरुवत के खिलाफ है यह बात कि आप मेहमान से कोई काम लें। कई मरतबा ऐसा होता है घरों के अंदर कुछ मेहमान आते हैं, खवातीन अपने साथ काम में उनको शरीक कर लेती हैं। कोशिश कीजिए कि आप उनको मेहमान की हैसियत ही से रखें। ठीक है, आपके अपने घर के लोग हैं, वो आ गए तो घर की तरफ बात अलग है मेलजोल की, लेकिन एक मेहमान की हैसियत से जब आते हैं तो फिर उनको मेहमान की हैसियत से एजाज और इकराम के साथ बिठाइए, उनकी खिदमत कीजिए, उनको न अपनी खिदमत के उनसे लीजिए न अपने साथ खिदमत में उनको शामिल कीजिए। इस बात का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। यह भी एक अदब है मेहमान नवाजी का जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है। और एक अदब यह भी है कि हम और आपको चाहिए कि कोई मेहमान घर पर आता है, बस औकात होता है कि हमारे हालात साजगार नहीं होते, हमारे लिए वक्त मुनासिब नहीं होता, या बसा औकात तबीयत हमारी सही नहीं होती, तो कोई मेहमान आता है तो मेहमान बसा औकात बोझ लगता है। ऐसा होता है कभी कभार, हमेशा तो नहीं, अगर हमेशा ऐसा लगे तो फिर तो आदमी को अपनी इसलाह करनी चाहिए। लेकिन अगर कभी कुछ खास हालात की वजह से आदमी को ऐसे लगता है तो फिर आदमी को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आपको बर्दाश्त करना चाहिए, खुशी का इजहार मेहमान के सामने करना चाहिए, इस्तकबाल खुशी से शरह सदर के साथ उनका करना चाहिए और उनसे बेजार नहीं होना चाहिए। वो आपके घर आ गया तो आपका मेहमान है, वो आपके लिए शरफ की बात है और शरफ के मिलने पे आदमी को खुशी का इजहार करना चाहिए, उसे बेजारगी का इजहार नहीं करना चाहिए। ये अदब है जिसका ख्याल रखना चाहिए। कई मरतबा तबीयतों का तकद्दुर, तबीयत के अंदर पाई जाना वाला इनकबाज या तबीयतों के अंदर पाई जाने वाला वो एहसास जो होता है, पाया जाने वाला एहसास जो होता है, वो हमारे अपने तर्ज अमल में झलकता है, जिससे मेहमान भी जो तकलीफ महसूस करता है। नहीं, हमें हरज भी हो तो कोशिश करनी चाहिए जहां तक हो सके हम हुस्ने अखलाक का मुजाहरा करें, खुशदिली से इस्तकबाल करें, उनकी जो वाजिबी खिदमत हो सकती है करें, इसका भी हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। बाज़ अहले इल्म ने एक अदब यह भी लिखा है कि मेहमान अगर आपके घर आ रहा है तो आने वाले मेहमान को उसकी जियाफत यानी उसका खाना पीना देने में जल्दी करनी चाहिए। वो कितनी देर बैठता है, वो रुकता है कि जाता है, ये ठीक है, वो उसका अपना मसला है, लेकिन आपको यह करना चाहिए कि जल्द से जल्द उसके खाने पानी का इंतजाम करें, इसलिए कि पता नहीं बाहर से आने वाला मेहमान खा पी कर आया है या आखिरी निवाला आखिरी पानी का घूंट उसे कब नसीब हुआ है, वो अल्लाह ही बेहतर जाने। आने वाले मेहमान को खाना जल्द खिलाना चाहिए, पानी जल्द देना चाहिए, जितना जल्द हो सके आप मेहमान नवाजी का हक अदा कर ले। अब उसके बाद वो मेहमान अगर एक घंटा भर आपके पास बैठता है तो कोई बात नहीं। बसा औकात हमारे अपने माशरे के अंदर एक माहौल ये है कि मेहमान जब आता है तो अंदाजा लगा लेते हैं कि ये रुकने वाले हैं, तो फिर लोग इतने इत्मीनान से खाना बनाकर इतने इत्मीनान से खिलाने में लगते हैं कि बसा औकात कई कई घंटों तक मेहमान की मेहमान नवाजी सही से नहीं हो पाती। नहीं, आपकी जिम्मेदारी है कि मेहमान आया है तो पहले उसकी खिदमत कर लें, पहले मरहले में खिदमत कर लें, या अगर खाना बना नहीं है तो कोई दूसरी चीज दे दिलाकर जिससे कम से कम वो इब्तिदाई मेहमान नवाजी का हक अदा हो जाए, लेकिन पहले मेहमान की खिदमत कर लें, इसलिए कि मेहमान की जरूरत क्या है वो मेहमान है जानता है, वो खुलकर बता नहीं सकता, लेकिन आपको और मुझको ख्याल रखना चाहिए कि आने वाले मेहमान को फौरी खिलाने पिलाने का हम और आप एहतमाम करें। एक अदब अहले इल्म ने यह भी लिखा है कि आदमी को चाहिए कि दस्तरखान पे जब मेहमान के साथ बैठे तो खुद खाना शुरू करने से पहले मेहमान को सबसे पहले डालने की, उनको खाने की तरगीब दिलाए। अगर खाना डाल रहा है तो डाले, अगर लेने के लिए कह रहा है तो उससे कहे वो ले ले, वो अपना लुकमा मेहमान उठाए तो फिर घर वाला भी उठाने की कोशिश करे लुकमा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेहमान तो बैठा है रख दिया और आदमी अपनी तरफ से शुरू हो गया, मेहमान हक्का बक्का दाएं बाएं देख रहा है। नहीं, कहा कि ये इकराम के खिलाफ, अल्लाह के नबी ने ये जो बात कही फल युक्रिम वईफ, आदमी को चाहिए कि अपने मेहमान की इज्जत करे, ये इसके खिलाफ है कि आदमी दस्तरखान पे बैठने के बाद मेहमान से पहले खुद खाना शुरू कर ले, इसके खिलाफ है। एजाज ये है कि उसे पहले मौका दे, उसे पहले खाने के लिए कहे, वो अपना लुकमा ले तो फिर आप अपना लुकमा लेने की कोशिश करें, इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। और एक अदब यह भी है कि हम और आप इस बात का ख्याल रखें कि कोई मेहमान
खाने पीने के बाद या मुलाकात के बाद वापस हो रहा है, तो अदब यह है कि आप दरवाजे तक आकर उसे रुख्सत करें अगर आप इस्तेआत रखते हो। बीमार हैं या आप किसी वजह से हैं तो घर का कोई दूसरा फर्द भी, कम से कम कोई एक फर्द घर का जाए जो दरवाजे तक जाकर उन्हें रुख्सत करे। अगर घर के जितने लोग जा सकते हैं सब जाकर खवातीन खवातीन को जहां तक रुख्सत कर सकते हैं, मर्द हजरात मर्दों को जहां तक रुख्सत कर सकते हैं, अगर दरवाजे तक आकर रुख्सत करते हैं तो यह मेहमान के तकरीम का कमाल है। ये जो मेहमान की इज्जत करने का इस्लाम ने हुक्म दिया है उसका कमाल है कि आप उनको उनके अपने घर के दरवाजे तक जाके रुख्सत करें, आप उनकी सवारी तक जाके रुख्सत करें, जितना मुमकिन है उतना एहतमाम करें। यह भी अदब का एक मामला है। इस हवाले से मेहमान नवाजी के आदाब के सिलसिले में एक बड़ा अहम मसला मुझे आपके सामने जिक्र करना है। हाजिन गिरामी, यह मसला आप याद रखें कि हमारे समाज में खास तौर पर, मैं बेंगलोर में हूं तो बेंगलोर के अतराफ अकनाफ मैंने देखा है और मुल्क के दूसरे इलाकों के अंदर भी यह चीज हमने कई जगह पे देखी है कि जो जियाफतें होती हैं, चाहे वो शादी की जियाफत हो या माह रमजान में इफ्तार की जियाफत हो या किसी और मुनासिबत से जियाफत हो, तो एक बड़ी अजीब आदत हमारे समाज में है जो मेहमान की तकरीम के खिलाफ है। यह मेहमान की तकरीम और उसके एजाज से मेल नहीं खाती यह आदत। और वो आदत ये है कि हमने खाना बना दिया, दस्तरखान पे लगा दिया, कुछ लोग खा रहे हैं, हमने ऐसे माहौल खुला छोड़ दिया है कि खाने वाले खा रहे हैं लेकिन हर कुर्सी के पीछे एक आदमी खड़ा हुआ है कि ये उठे तो मैं बैठूं, ये उठे तो मैं बैठूं। ये बहुत गलत है दोनों के लिए। खाने वाला आदमी अगर जो है इज्जतदार आदमी होगा तो उसे बहुत बुरा लगेगा कि कोई आदमी उसकी गर्दन पर मुसल्लत रहे, और वहीं आपके घर आने वाले मेहमान को अगर वो इज्जतदार आदमी होगा तो उसे बुरा लगेगा कि वो आकर आपकी जियाफत में किसी की कुर्सी के पीछे खड़ा रहे। ये अदब के खिलाफ है ये चीज। हम और आपको करना क्या चाहिए? हमने देखा है हैदराबाद के अंदर, ये देखा है और दूसरे इलाकों के अंदर भी, वहां एक काम होता है और बड़ी अच्छे तरीके से होता है, इसका एहतमाम अगर हम कर सकें दूसरी जगह पर भी तो अच्छा है। वो तरीका ये है कि वो एक काम करते हैं, जिस जगह खाने के टेबल लगे होते हैं उसके पास घर के जिम्मेदार एक दो आदमी खड़े हो जाते हैं। जैसे ही एक, जिसको हमारे यहां के एक सब खाकर खत्म हो जाए, यानी एक बारी लोगों की खत्म हो जाए, तो लोगों को उस वक्त तक नहीं बुलाते जब तक वो पूरा साफ कर दिया जाए। पूरी सफाई करने के बाद खाना पूरा दस्तरखान पर लगा दिया जाता है, फिर उसके बाद लोगों को मदऊ करते हैं, आप तशरीफ ला सकते हैं। फिर सारे लोग भर जाते हैं तो फिर वहां रोक देते हैं। घर के लोग, जिम्मेदार जो लोग होते हैं, वो खड़े होते हैं, खड़े होकर आने जाने वालों की तरतीब और तंजीम देखते हैं। ये कितना अच्छा लगता है कि आने वाला आए, आपके दस्तरखान पे खाना लगा हुआ है, पूरा सफाई की हुई है, अपनी जरूरत भर खाता है, वो उठकर चला जाता है। उनके जाने के बाद, नए लोग आने से पहले पूरी सफाई होती है, खाना लगा दिया जाता है, फिर उसके बाद ही किसी को बुलाया जाता है। ऐसा होना चाहिए। ये हमारे समाज के अंदर ये जो आदत है जियाफत के वक्त में कि लोग आते हैं पीछे खड़े हो जाते हैं, ऐसे लगता है कि गर्दन पे कोई मुसल्लत है, निवाला गले में अटकने लगता है, शर्म महसूस होती है ऐसी मजलिस में बैठकर खाने में, अजीब एहसास होता है कि ये क्या तरीका है। और बुरा लगता है जब ये सूरत हाल देखने को मिलती है कि हम जाएं और जाकर किसी खाने वाले के पीछे खड़े रहें और खड़े रहकर इंतजार करें कि वो कब उठता है, वो कब उठता है, वो कब उठता है। अदब नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम ज़ैफा, जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पे ईमान रखता हो उसको चाहिए कि वो अपने मेहमान की इज्जत करे, उसका इकराम करे। ये इसके खिलाफ है। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कि ये बात आप लोगों के बाद पहुंचने के बाद आप अपने खानदान कबीले के शादी विवाह में, आप अपनी बस्ती मोहल्ले की जियाफतों में इसका एहतमाम करेंगे। दो से तीन लोग काफी हैं, जरा खड़े हो जाएं, एक मरतबा खाने के बाद सफाई करें, खाना लगाएं, फिर लोगों को मदऊ करें। जब मजलिस भर जाए बकिया लोगों से गुजारिश करें, थोड़ा सा आप इंतजार कर लें। इतना तो किया ही जा सकता है। कितना अच्छा लगेगा जब बैठकर खाने वाले की भी इज्जत हो, कितना अच्छा लगेगा किसी आदमी को किसी के पीछे खड़े होकर इंतजार करवाने के बजाय कुर्सी पर अदब के साथ इंतजार करने के लिए कहें। हाजिन गिरामी कद्र, ये कुछ आदाब थे जिनका ताल्लुक
हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर मेहमान नवाजी से था कि हम अगर मेहमान नवाजी किसी की कर रहे हैं तो हमें किन आदाब का ख्याल रखना चाहिए। अव्वल आखिर यह बात याद रखें कि मेहमान नवाजी एक इबादत है, मेहमान नवाजी एक सुन्नत, मेहमान नवाजी एक इंतहाई मुअज्जज और शरफ वाला काम है, और मेहमान नवाजी वही एक आम मुसलमान के एजाज और तकरीम का और उसकी इज्जत अफजाई का एक तरीका है। तो इसमें आदाब के लिहाज का लिहाज रखेंगे तभी वो मेहमान नवाजी वाकई मेहमान नवाजी लगेगी। इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझको और आपको मेहमान नवाजी के इन आदाब का लिहाज रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।